जायंट रैट। वो बायोलॉजिकल रिसर्च सेंटर है। इसमें चिंपांजू नाम का साइंटिस्ट तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स करते रहता था। एक बार कुछ किसान उस साइंटिस्ट के पास आकर, श्रीमान, हर साल खेती करते हैं, लेकिन फिर भी भूख की वजह से बहुत सारे लोग अभी भी गांव में तड़प रहे हैं। आप कोई रासायनिक समाधान बनाइए ना, जिससे ज्यादा फसल उगे और लाभ भी ज्यादा हो। ठीक है, आप कल आइए, रात को कुछ सोचकर बनाता हूँ। उस रात साइंटिस्ट अलग अलग तरीके से एक्सपेरिमेंट्स करके यही सही है, एक बूंद डाले तो बस, इसके प्रभाव से बहुत ज्यादा फसल उगने लगेगा, सोचा। अगले दिन किसान आने से साइंटिस्ट, देखिए, इस मिश्रण को ध्यान से इस्तेमाल करना होगा। आपके बीज बोने के बाद इस मिश्रण को पानी में मिलाकर छिड़कना है, गलती से भी सीधा इस्तेमाल मत कीजिए। श्रीमान, बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी तरह ही मेरे घर पर मेरा लड़का तरह तरह के एक्सपेरिमेंट करता रहता है, आप ही उसके इंस्पिरेशन हैं। हाँ क्या? ठीक है, जब चाहो उसे यहाँ भेज देना। उस रात किसान अपने पत्नी से, लक्ष्मी, ये हमारे साइंटिस्ट सर ने दिया है, ध्यान से रखना, कल सुबह मांगूंगा, कहकर उसे दिया। लक्ष्मी उस मिश्रण को लेकर कहाँ रखना है सोचते हुए, अब्बा, ये चूहे बहुत सता रहे हैं, जहाँ देखो वहीं घूम रहे हैं, इनके बारे में भी साइंटिस्ट सर को बताना होगा, सोचकर मिश्रण को एक सूटकेस में रखी। अगली सुबह किसान लक्ष्मी से, लक्ष्मी, कल रात जो मिश्रण दिया ना, वो जरा देना। रुकिए, कहकर सूटकेस को खोलकर देखा तो मिश्रण नीचे गिरा पड़ा था। ओ जी, जोर से पुकारी। किसान भागते हुए आया। ओ जी, सूटकेस में रखा सारा मिश्रण गिर गया जी, सूटकेस शायद चूहों ने खा लिया था, बाप रे बाप। वो मिश्रण को कहीं चूहे ने तो नहीं खा लिया? अब क्या करेंगे जी, बहुत डर लग रहा है। तुम डरो मत, ये बात जाकर तुरंत साइंटिस्ट सर को बताना होगा, कहकर वहां से चला गया। किसान दूसरे किसानों को जो हुआ बताया और सब बायोलॉजिकल लैब के पास आए। वहां गेट के पास वॉचमैन से, साइंटिस्ट सर से अर्जेंट मिलना है। वो नहीं है जी, कोई गांव गए हैं, शाम तक उनका बेटा आएगा। इतने में जोर से आवाज सुनाई पड़ी, धम धम धम, जमीन हिल रही थी। दूर से एक बड़ा सा चूहा आ रहा था। उसे देखकर सारे किसान चकित रह गए। उस चूहे ने खेत में जाकर सारे फसल को तबाह कर दिया। मेरा खेत पूरा नुकसान हो गया, हाय राम, कहकर परेशान हुए। वो चूहा उसी तरह खेत से जाते हुए मुर्गी पालन फार्म में आ पहुंचा। वहाँ सारे मुर्गियों को खाकर पूरे खेत को बर्बाद कर दिया। हे भगवान, मेरी मुर्गियाँ, कमबख्त चूहे ने सब कुछ खा लिया रे, कहकर बहुत दुखी हुआ। गांव वालों को जब ये पता चला, सब इधर उधर भागने लगे। उस शाम साइंटिस्ट का बेटा जब आया, किसान ने उसे सब बताया। तुरंत उसने अपने पिता को फोन लगाकर सब बताया। सन, डोंट वरी, मैं अब वहाँ तो नहीं पहुँच सकता, तुरंत जहाँ मैं हूँ वहाँ उस चूहे को लेकर आओ। साइंटिस्ट का बेटा किसान से, देखिए, पिताजी तो नहीं आ सकते, हमें ही उस चूहे को पकड़कर डैडी के पास लेकर जाना होगा। उसके लिए मेरे पास एक उपाय है, कहकर एक बड़े से ट्रक को लेकर आया। तब साइंटिस्ट का बेटा, देखिए, उस चूहे को किसी भी तरह इस ट्रक के पास लेकर आइए, बाकी मैं देख लूंगा। किसान ने हाँ कहकर उस चूहे को डाइवर्ट करने के लिए रास्ते भर में भिन्न भिन्न तरह के खाने को रखा। ट्रक में भी खाना भरे। वो चूहा सब खाते खाते ट्रक के पास आया। तुरंत साइंटिस्ट का बेटा ट्रक को चालू किया। बस, वो चूहा ट्रैप हो गया। साइंटिस्ट का बेटा तब उस बड़े से चूहे को ट्रक में रखकर वहां से निकल गया। ट्रक जब उस गांव से गुजर रहा था तो गांव वाले आश्चर्य होकर देखने लगे। फिर साइंटिस्ट का बेटा उस ट्रक को उसके पिताजी के पास लेकर गया। साइंटिस्ट ने तुरंत उस चूहे को एक इंजेक्शन दिया और वो फिर से छोटा हो गया। सारे किसान ताली मारने लगे। गुड स्ट्रेन। आरके नगर गांव में योगेश नाम का चोर रहता था। जब कोई भी कुछ दिनों के लिए गांव से बाहर जाता
तो ये उस घर को निशाना बनाता था। यूं जब भी मौका मिलता तो घरों के चोरी करता रहता था। कई बार वो उन घरों में रहने वालों को फोन करके आवाज बदल कर कहता कि किसी रिश्तेदार का एक्सीडेंट हो गया है या कोई मर गया है। वो परेशान होकर जाते तो उस घर में घुसकर चोरी करता था। एक बार योगेश रेलवे स्टेशन काउंटर के पास खड़ा था। तभी एक आदमी वहां आया और उससे पेन मांगा। वो जब योगेश के पेन से फॉर्म भर रहा था, हेलो सर, मेरा नाम रामलाल है, कहीं बाहर जा रहे हैं क्या? कितने दिनों के लिए जा रहे हैं? कब लौटेंगे? हेलो सर, मेरा नाम नागेश है, मेरे ससुर जी अस्पताल में सीरियस हैं, अपने फैमिली को भेज रहा हूँ। मतलब आप नहीं जा रहे हैं? नहीं, मुझे ऑफिस में छुट्टी नहीं मिली। छुट्टी नहीं मिली या जाना पसंद नहीं है? क्यों भाई, ये बेतुकी बातें क्यों कर रहे हो? फिर और कैसे बात करूं बे तेरे जैसों से? ये क्या बेबे लगा रखा है? हेलो, गिव रेस्पेक्ट एंड टेक रेस्पेक्ट। तुम्हें क्या रेस्पेक्ट? ससुर कौन होते हैं? पिताजी समान होते हैं। ऐसे ससुर जो तुम्हें अपनी लड़की देकर, दहेज देकर, बाइक देकर, घर खरीद कर देकर, कर्ज में डूबकर, अस्पताल में भर्ती होकर रवाना होने के लिए तैयार हो रहे हो, तो तुम जाकर उन्हें विदा नहीं करोगे? अपने घर वालों को भेज रहे हो। नीच, खाली एक पेन देने वाला मैं ही इतना दुखी हूँ, तो जरा सोचो लड़की देने वाले तुम्हारे ससुर कितने दुखी होंगे। कमबख्त। क्यों भाई, तुम में मानवता है? शर्म करो। तुम्हें उनके जायदाद चाहिए पर उनकी सेहत की परवाह नहीं है। मैं समझ गया, उनके जाने के बाद उनका जायदाद हड़पना चाहते हो, यही तुम्हारा प्लान है। अरे बाप रे भैया, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ, अब बस करो, मैं भी जाता हूँ। ठीक है, अब आप जाइए। उस दिन रात को योगेश उसके घर में जाकर अब पागल बातों में आकर चला गया। इसके और इसके ससुर का सारा पैसा अब मेरा है। ऐसा नहीं है बे, मुझे शक हो गया था, इसीलिए मैं नहीं गया। अब तुम जिंदगी में दोबारा यहाँ ना दिखो, ऐसा करता हूँ, कहकर उसके सिर पर एक डंडा मारा। बस योगेश बेहोश होकर गिर गया। बाद में उसे एक गुड्स ट्रेन में डालकर चलो गांव से एक मुसीबत छूटी, ऐसा सोचा। वो गुड्स ट्रेन चली गई। वो यूं जाते जाते 2 दिन बाद किसी स्टेशन पर रुकी। तब योगेश को होश आया और वो स्टेशन में यहाँ वहां घूमने लगा। वहां एक आदमी को देखकर, अरे भाई, ये कौन सी जगह है? कौन सा स्टेशन है? तमिल तमिल एन्न वेणु उनके तमिल सोल्ले। अरे बाप रे, ये तमिलनाडु आ पहुंचा है। भैया, इस गांव का नाम क्या है? नेम नेम व्हाट? देश चंगलपट्टे। कहीं मैं देश छोड़कर विदेश तो नहीं आ गया? भैया, ये इंडिया है ना? उस आदमी ने एक थप्पड़ मारा। इधर तमिलनाडु डा मड़या, इधर तरियामले नहीं उड़ो दूर मंदिटिया मड़या, कहकर चला गया। बाद में एक आदमी के पास जाकर, एक्सक्यूज मी, आई एम योगेश, रूट मिसिंग, ट्रेन कमिंग 2 days, no food, no water, only bathroom smell. Please give me 100 rupees. I am hungry. My name is Raja. I am also missing route. I am also missing train. I am also coming 2 days. Train coming. No food, no water, only smell. Please give me 100 rupees. I am hungry. ऐसा उसने कहा। अरे मैं जो कह रहा हूँ उसे ही दोहरा रहे हो, पागल हो क्या? वो एक डंडा लेकर, इफ यू से नो योर हेड ब्लास्ट, गिव मी पर्सन चेन, गिव मी हेड ब्लास्ट। अरे ठहरो देता हूं, कहकर उसे दिया। हे मैन, टेक दिस स्टिक, इट इज वेरी यूजफुल हियर, कहकर डंडा उसे दिया। यू मैड मैन, नाउ द स्टिक इज माइन, गिव माई चेन एंड पर्स। You brainless fellow, that is not stick, it is rubber stick, stupid fellow, कहकर चला गया। तब योगेश बेहोश होकर गिर गया। ये जोधपुर नाम का गांव है। इस गांव में कृष्णा नाम के व्यक्ति के पास एक कार गैराज हुआ करता था। पूरे गांव में एक ही गैराज होने से सारे लोग वहीं पर आते थे।
कृष्णा के पास गोपाल नाम का लड़का कई सालों से काम किया करता था। एक बार गोपाल कृष्णा से, सर कल मैं गांव जा रहा हूँ, कुछ पैसे चाहिए। पैसे चाहिए? आओ ये लो, मेरे जेब में कूट कूट के भरे पड़े हैं। कहकर अपना खाली जेब को दिखाया। ये क्या, गांव जाने पैसे मांग रहा हूँ तो खाली जेब दिखा रहे हो? खाली जेब नहीं दिखाऊंगा तो और क्या दिखाऊंगा? कह तो रहा हूँ पैसे नहीं है। अब जाओ यहाँ से। और तो और तुम्हारे इतने काम के लिए तुम्हें तनख्वाह भी दूं, सुबह नाश्ता चाय कॉफी भी दूं, फिर दोपहर खाना, शाम की कॉफी, रात का खाना और तुम्हारे ट्रेन खर्चे के लिए पैसे भी दूं, तो फिर मैं कंगाल ही हो जाऊंगा। मतलब आप कह रहे हो कि आपके पास पैसे नहीं है? ठीक है, मैं ही कमा लूंगा। कहकर वहाँ से निकल गया। कुछ दिनों बाद कृष्णा गोपाल से, शहर जाके स्पेयर पार्ट्स लेके आना है, गैराज की ध्यान से देखभाल करना। कहकर निकल गया। कुछ देर के बाद एक स्पोर्ट्स कार गैराज पर आई और उसका मालिक, छोटू इस कार को स्पीड करने पर बहुत जोर से आवाज आ रही है, सर्विसिंग के लिए दे रहा हूँ, कल आकर ले जाऊंगा। कहकर कार उसे दी। कुछ समय बाद गोपाल चुपचाप चोरी छुपे उस स्पोर्ट्स कार से डीजल चुरा लिया। उस शाम गोपाल बगल वाले गांव में, हाँ डीजल भाई डीजल, 5 किलोमीटर दूरी तक पेट्रोल पंप नहीं मिलेगा, आओ भाई आओ, डीजल डीजल। कहकर डीजल को बेचने लगा। अगले दिन उस स्पोर्ट्स कार का मालिक जब आया, हाँ कृष्णा भाई, कार रेडी हुआ क्या? हाँ तैयार है सर, अब आप कार को ले जा सकते हैं। स्पोर्ट्स कार का मालिक अंदर बैठकर कार चालू करके देखा। कार का पेट्रोल मीटर का रीडिंग देखकर चकित होकर कृष्णा भाई कहकर बुलाने लगा। जब कृष्णा वहाँ आया, क्यों भाई, जब मैंने कार दिया था तो पेट्रोल टैंक आधा भरा हुआ था, पर अब तो 1/4 भी नहीं रहा। कृष्णा, पता नहीं सर, हमारे गैरेज में तो पेट्रोल निकालने की संभावना ही नहीं है। ठीक है, अब छोटी छोटी बातों पे क्या बहस करना। कहकर वहाँ से चला गया। एक बार फिर दूसरा कार मालिक आकर, भाई कार हाईवे पे चलते चलते एक तरफ दब जाती है, जरा देखो। हाँ क्या, व्हील बैलेंसिंग अलाइनमेंट करने से सही हो जाएगा सर, कल आकर आप आपकी कार लेकर चले जाइए। कुछ समय बाद जब कृष्णा व्हील अलाइनमेंट कर रहा था तो गोपाल वहाँ चोरी छुपे आकर धीरे से एक पाइप को डीजल टैंक में डालकर डीजल को चुराकर बोतल में भर लिया। उस शाम को हर दिन की तरह गोपाल डीजल भरे बोतल्स को बेचने लगा। अगले दिन जब कार मालिक वहाँ आया, गाड़ी अब परफेक्ट बैलेंस में है, आप ले जाइए। में है, आप ले जाइए। गाड़ी अब परफेक्ट बैलेंस। जांच की तो उस कार में डीजल नहीं था। डीजल कैसे खत्म हुआ? और इस दौरान आपकी गैरेज के बारे में कई बातें सुनी है, यही कि आप कार से पेट्रोल डीजल निकाल रहे हो, अब तो खुद अपने आंखों से भी देख लिया। छी, आप इतने लालची हो ये मैं नहीं सोचा था। कहकर वहाँ से चला गया। कृष्णा को कुछ समझ नहीं आया। उस शाम गोपाल जब डीजल बेच रहा था, स्पोर्ट्स कार का मालिक अकस्मात वहाँ आकर गोपाल से, अबे ओ, तुम कृष्णा की गैरेज में काम करते हो ना, यहाँ क्या कर रहे हो? और ये डीजल बोतल्स कहाँ से आई? सर वो ऐसा है सर। ऐसे कुछ कह ही रहा था। हाँ कहो, वरना मैं पुलिस को बुला दूंगा। कहकर उस पर चिल्लाया। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है सर, आप जैसे लोग कार रिपेयर के लिए तो दे रहे हैं, लेकिन ढंग के पैसे नहीं दे रहे हैं, इसीलिए आप लोगों को बुद्धि सिखाने के लिए कृष्णा सर ने डीजल बेचने कहा। ये बातें सुनकर कार मालिक को गुस्सा आया और वो दूसरे कार ओनर्स के साथ उस गैराज पे जाकर कृष्णा को पीटने लगा। क्यों बे, हम तुम्हें पैसे ठीक से नहीं दे रहे? जब भी जितना भी मांगा दे तो रहे, ऊपर से टिप भी तो दे रहे, ऐसे करोगे नहीं सोचा था। कहकर वापस पीटने लगे। तब गोपाल वहाँ आकर, सर जी आपके पास बहुत पैसे हैं ना, अब तो जरा पैसे दे दीजिए, गांव जाना है।